गन के अंदर एमो है। फ्लेयर मिली है मेरे को, फ्लेयर। एक और एक एम चाहिए किसी को? एमो के साथ पड़ी है। I got हाँ, एमओ ले supplies. लेता हूँ ना मैं। I got supplies. भाई 3x मिल गया, चलाने गन नहीं मिली। वेस्ट भी नहीं मिली यार, वेस्ट दिला दो कोई। चलाऊं फ्लेयर? हाँ इधर चला। अबे तुम उधर से ध्यान रखना, उनको पता फुटस्टेप वगैरह मत देना। मैं वो इधर ही आ क्रॉस गया करने ट्राई भाई। करेगा। तो उधर है क्या भाई? कहाँ अरे पे? वो के तुम? कहाँ पे क्रॉस किया वो? कहाँ पे क्रॉस किया वो? रोड पे स्मोक हुआ है। पता ही नहीं है भाई बंदे कहाँ है। पता ही मुझे नहीं एक रहा भी है। दिखा नहीं है भाई अभी तक, मुझे एक भी दिखा नहीं है अभी तक। मैं खुद नहीं देखा। एके में एके में पड़े हैं भाई पूरे इसमें। नहीं नहीं, एक किया ना फिनिश ने। कहाँ मारे, कहाँ बंदा, कुछ मार्क कर दोगे भैया? वही तो। उधर Enemies बंदा। ahead. बालकनी पे डाली हो नेट, शायद वहां लेटा है। Watch out. अंदर मत डाल देना बस ना अब। नीचे ही है, बगल वाले घर पे गया उसके। है एक इधर ही है। हाँ, एक लेफ्ट वाले पे ही है। एक वो दो रेड घरों में से एक पे है Watch जिनका। out. वो क्रॉस करके पेल देंगे इसको, एक को जो आगे आ जाएगा। स्टेयर्स पे बैठा है, बालकनी में बैठा है, कहाँ है भाई ये? किसी को 3x चाहिए और उसी भी फेंका हूँ मैं हम्म। पूरे अटैचमेंट के साथ। 3x ले लेना मेरे से। एक और फिर एक बंदा आया। इसी पे। अरे हाँ, चलो थोड़ा लेट हो गया यार दिखने को। अबे उधर कहाँ Watch पे लेटा? out. बाउंड्री वॉल पे। बड्डू बाउंड्री वॉल के उस साइड लेटा हुआ है, मार। भाग रहा, उठ के भाग रहा, पीछे मार। हाँ, मैं पीछे आ रहा हूँ। पीछे से कोई उठा दे इधर। अरे मेरा किल ना चला ले, वो बॉट। चल मैं आ रहा हूँ दब देने। खत्म क्या स्क्वाड? हाँ 3 थे क्या ये? अरे रेव नहीं मिल रहा भाई। स्टेड है तो गिरा ना एक। भाई ये अरे बॉट यार, तो ओ भाई आवाज आ क्या गई यार। फ्लेयर। अरे यार मैं बुलाया था, मैं भूल गया फ्लेयर भाई। भाई देख गया था मैं, इसलिए रेव नहीं तो बोल रहा हूँ। मैं ग्रैब के चक्कर में किल चला गया मेरा पहले बार। अरे और दूसरी कौन सी गन फ्लेयर पे? एक तो दो भाई, तुम दोनों ले लिए क्या? दो ना कोई सी। तो फ्लेयर पे मैं भूल ही गया भाई चला के। किसी को 4x चाहिए? डीबीएस है यार।
मैं फेंका अभी DBS? Marked a location. वही भागो अभी तभी यार। छोड़ के बोल रहा है, तभी बोल रहे हो। 4x पे चाहिए किसी को? वेस्ट तो अरे नहीं मैं है क्या? मार्क वगैरह मैं फेंका हूँ यार, वहीं पे फेंका हूँ रोड पे। अबे उठा के ले गया फिर वो थक। अबे फेंका हूँ यार मैं, दिमाग खराब करने बोल रहा हूँ। कहाँ पे, कहाँ पे है मैं? अरे यार भाई क्या चली मिनी मस्त, हेड ही हेड कनेक्ट हो सिर्फ। एक बंदा वो उसको मैं लो किया भैया, तभी तो वो अरे पहला तब भी नॉक जो पड़े दिया सिर्फ तो। हेड ही भाई, जो शॉट पड़े दो तीन, सिर्फ हेड ही पड़े। चला फिर, मेरे को लेवल 1 दिला तो भाई, इतना गिर गया मेरा अबे मास्क दूसरा बंदा क्या नूड़ा था, अभी ओपन में बेस्ट। आया एकदम भाई। ओए अलग ही रेंडर हुआ क्या थोड़ा? हाँ गाड़ी आई, तू अकेला है। क्रॉस कर रही है चर्च के पास से। अरे हाँ वो उधर नहीं। चल स्क्वाड हाउस पे रुकेगी, उधर होता है अलग। आ रही है, रोड से आ रही है, लगी है एक दो गोली। Watch out! अरे यार दिख रहे थे उतने मर जा रहे थे। एक और 6x फेंक दिया हूँ मैं, ले लो किसको चाहिए। मैं 6x लेके आ रहा वीरा, नहीं सॉरी मैं 3x 6x 3x, लेके आ अरे रहा। 3x, अरे 3x गलती 6x बोल दिया। अबे भाग, मैं जा रहा था 6 बोल के आ गया भाई मैं। नहीं मेरे पास नहीं है 6x, वो ले लेगा ना, भाग ले लेता ना भाई, वो भी मिला भी नहीं, 3 है। अरे गलती से बोल दिया मैं 6, मैं 6 उठाया था। हाँ भाई मैं उठा रहा हूँ, कचड़ा फेंको ना मेरे ऊपर तुम। हाँ भाई वही वही, पहचान गए तुम मेरी इंटेंशन कैसे वीरा। तुम्हें कहीं रॉ वगैरह से नहीं, रॉ वगैरह से ऑफर नहीं आया कहीं तुम्हें? वही वही, नहीं कहीं रॉ से ऑफर नहीं आया? इसका लग रहा मास्टर प्लान बना लिया। हाँ भाई मास्टर माइंड है भाई तो, अरे अरे देख ले भाई आ गया हो कहीं। अरे नहीं भाई फिर भी ऑफर आ गया होगा भाई, देख तो। वही तो, सही कह रहा है। अरे आम पड़ी है क्या? M4, M4 है क्या एक्स्ट्रा? M4 ही M4 है यार। I got supplies. सिरिंज लगानी किसी को लगा लो, यहाँ पड़ी है। यार मैं 2 सेकंड लेट हो गया, नहीं तो सामने आते आते गिरा था, भले खुद नॉक हो जाता, एक दो बंदे गिरा जाता मैं। मैं आ रहा 1 मिनट AFK। चलो मैं निकलते, गड्डी निकालना गराज से। सर गाड़ी देखना है क्या? No. टेंडर थोड़ा सा वो। हम्म। गाड़ी से रेंडर वाले एरिया को छू के निकल गए होगी। मिलिट्री वाली साइड क्या हो गया? कहाँ रुकी?
मैं बोला ना, मैं हल्का सा रेंडर हुआ एकदम छू के निकल जाएगा वो एरिया को, देखते तो थोड़ी कॉपी हो जाता है कहीं और। Marked a vehicle. वो मेरी है हाँ। इधर कैसे बैठे हो, कहाँ देख रहे हो तुम? यार तुम मतलब खतरा है इसकी। ये लो। Impressive. अबे एक्सटेंडेड तो पड़े थे ना पीछे। विड्रॉ दे दो मेरे को। ये वैसे ही खत्म हो जाता है, बॉबी तो खुलता ही नहीं भाई। वही जब ये चुप हो जाता है ये खतरा है। नहीं तो ये drop पे right ये में। लॉबी अच्छी है ना। राइट में। हाँ अंदर चल। ये मतलब उतनी बुरी नहीं ना, वो नूब लॉबी थी ना इसमें उस बार था, और रेंडर हो रहा थोड़ा। अरे राइट में कंपाउंड गाड़ी है, राइट में कंपाउंड गाड़ी है। अरे राइट में पीछे से रुकना उनके। अरे Watch out. थोड़ा पीछे रुक इधर। Watch out. अरे सामने बंदा दिख रहा है भाई, रोक ले जाएगा। चलो चलो वहीं चलो। चल चुराते क्या हो भाई, नॉक वाला था, एक का नॉक पड़ा था उसको फिनिश करा और दूसरा नॉक करा। स्प्रे बोलते हैं, स्प्रे बोलते हैं, स्प्रे स्प्रे एक बार जस्ट खत्म क्या, ये नॉक था यहाँ पे। किल चुराया लग रहा है। Marked a location. अभी आगे वाला इधर वाला स्पॉट वाइप हो गया क्या? अरे कौन है ये? Marked a location. डीपी वाले को मारे। राइट एक बंदा है, लास्ट बंदा है Enemies ahead. यहाँ पे। आ रहा है गेजम आ गया ना। आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ। अरे नेट डाला है, हटो राइट राइट। अरे बस नेट कहाँ डाला देख उसको। अरे नेट स्मोक है। मेरे खुद नहीं आया एक किल भाई। एक किल भाई तुम्हारे था में, दो एक किल बंदों नहीं को घुस मारा गया, भाई। मैंने कहा ये नॉक होगा उसके बाद लूंगा किल इनके, भाई दोनों को कर दिया नॉक था। उसको मैं फोकस कर रहा था, तुम लोग कार मारे उसको भाई। लेफ्ट वाले को तो मैं ही नॉक मारा भाई। तुम बोले लेफ्ट में मैं उसको देखा। भाई कितना सीरेंज उठा लेता है गधा टाइप। भाई चलो स्पेस करते थे भाई, अभी लगाया हूँ फिर से उठा लिया। तो लगाने में तो उठाता ही रहेगा, एक बार फेंकनी पड़ती, कोई बहुत कम टाइम के लिए बंद होती है उसके बाद। गाड़ी अपने इनकी अच्छी तो ले लो। और M249 ऑम थैंक यू। हाँ लिखा है। Marked an enemy's death crate. मैं चला लूंगा। नहीं M249 चला रहा हूँ, चलो मैं। वैसे MK प्लस ऑम बहुत खतरनाक कॉम्बो है भाई। मैं और range में M249 दूसरा। और रोम चलाऊंगा अब। अगर SLR आती है मतलब तुझे DMR चलानी आती है अच्छे से और स्नाइपिंग। अरे पर तू क्लोज पे जाएगा ना, अगर MT की मैग गलती से खत्म हो गई ना तो सोचो। भाई 20 गोली बहुत है भाई, मैं बता रहा हूँ बहुत होती है 20 गोली इसकी। वही तो बोल, अगर तू गलती से
रिलोड पे गई, हाँ तो हक अबे दिया तो तो एकेएम से कौन से तू चारों गिराने की सोच रहा है भाई? तो 2 बंदे गिराएगा बहुत। हाँ भाई भाई 4 बंदे एटेक्स तो गिर घुसेगा तो सकते, पहले कोई ये बता उठा ना। लेके गलती से दे दे। गिरने में इस पे भी दे देते हैं 3 अरे 20 में। मिल गया, never mind। हाँ बी भाई तो वाह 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 वाह, इसमें मुश्किल नहीं है भाई, डबल तो है डैमेज इसका एक एटलीस्ट। डबल तो नहीं, 1.5 गुना हुआ। हाँ तो बस फिर गोलियां आधी हैं, डैमेज डबल है ऑलमोस्ट खत्म। हाँ लगती क्यों नहीं है? अबे स्पीड से लगने का लिंक है। लगने का लिंक है Impressive. भाई। Here we go again। Impressive. नहीं तो फायरिंग स्पीड का गोली Impressive. connect नहीं कर Impressive. सकते। नहीं तो ये बोलो कि recoil Impressive. को इतना ज्यादा mass करता है उसका। Impressive तो work. ये क्या लॉजिक है कि उसके निकलने के स्पीड के Excellent कारण लगती work. नहीं? Excellent work. Impressive. नहीं नहीं उसको गोलियों को Excellent डैमेज नहीं work. बनेगा। उसको गोलियों को डैमेज नहीं बनेगा। उसको गोलियों को डैमेज Excellent work. Impressive. उसको गोलियों को डैमेज नहीं बनेगा इतना। Excellent क्या impressive. बोल रहा है भाई? कुछ भी बोल रहा है, तू अपना ही पॉइंट Excellent impressive. Excellent work. हाँ भाई बहुत सही। अबे क्या Excellent बोल रहा work. है भाई? पहले तो ये बता स्पीड से फायदा हुआ कि Excellent नुकसान? work. Excellent भाई work. भाई स्टेबिलिटी अलग चीज होती है। अब वो इनका अलग बात है कि इन्होंने मोस्टली ज्यादा फायरिंग रेट वालों को अच्छी स्टेबिलिटी दे रखी है, पर जरूरी नहीं है ऐसा। Excellent एम4 और work. स्पाइरल का सेम फायर रेट है, उससे हम दोनों की स्टेबिलिटी सेम है। Excellent impressive. हैं? मैं ये नहीं बोल रहा हूँ Impressive. दोनों मैं कह रहा हूँ डिपेंडेंट ही नहीं, मैं कह रहा हूँ दोनों डिपेंडेंट ही नहीं है, दोनों अलग अलग सेक्टर है, इंडिपेंडेंट। Excellent work. हाँ तो मैं कह रहा हूँ कुछ Impressive. भी हो सकता है कि ज्यादा फायरिंग रेट और स्टेबिलिटी ज्यादा कम हो, कुछ Excellent प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। हाँ भाई Impressive. ठीक है, टट्टी मारूंगा मैं। Excellent work. Impressive. सही कह रहा है यार, स्कारल की स्टेबिलिटी कम है, उसकी ज्यादा है भाई। नहीं स्कारल का फायर रेट कम है आपसे फायर रेट का कम है। नहीं भाई सही कह रहा है, सही कह रहा है भाई, सही कह रहा है भाई। सो गाड़ी गाड़ी अरे मेरे को लगा मर गया वो गाड़ी फूटने से। मुझे आएंगे लग रहा है ना, रेंडर थोड़ा तो हो रहा है। मैं 2 बंदों से ज्यादा सिलेंडर था। बग्गी लगा के साले डैशर लेके निकल रहे। ड्रॉप आ रहा है सामने ही। ढूंढने के बटन है, चल रहे हैं। चल चल निकलते हैं, इतना बड़ा तो ना क्या बैठेंगे। कोजी बेटर हुई कि MK14? भाई वो तो कुछ भी बोल रहा है लॉजिक। देख मैंने बोला लॉजिक नहीं, मैंने क्या अरे बोला? मैं मैंने कहा चाहता दोनों था। इंडिपेंडेंट चीजें हैं। अरे मेरी देख अब गलती सुनेगा भाई। नहीं, ये तो फ्यूरी वाली बातें है ना। अब ये तो फ्यूरी Impressive. वाली बातें है ना। हाँ भाई जिसकी टट्टी अच्छी उसकी टट्टी ज्यादा। हाँ Enemies भाई ahead. चुप हो गए। अब से ये बोलूंगा मैं। अबे देख अब कुछ भी बोलेगा, अब फ्यूरी जैसे। अरे भाई फ्यूरी फ्यूरी बनना तो मुझे मतलब ही नहीं ना। हाँ फ्यूरी बनो, नहीं फ्यूरी बनो, Enemies अरे नहीं, ahead. फ्यूरी बनो, अरे नहीं फ्यूरी बनेंगे हम तो फ्यूरी बनेंगे जी। अरे नमस्ते पिड्डी बिस्किट संबित पात्रा बनेगा भाई। नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, Impressive. नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, नमस्ते I got your back. अरे नमस्ते पिड्डी बिस्किट खाओ, नमस्ते पिड्डी बिस्किट। तो तू कर रहा है ना, तू सुन तो रहा नहीं। अगर कुछ भी लॉजिकलेस बोल रहा है ये, अब ये या तो ये खुद नहीं, अगर मैं इसकी सुनता तो ये भी मेरी सुने, या तो फिर दोनों ऐसा करते हैं। जब ये ऐसा करता Fall है back to safe zone. अरे छोड़ो भैया तुम लोग। हाँ। नहीं तूने नहीं बोला, नहीं तू नहीं बोला तो मैंने लॉजिक क्या बोला? मैंने लॉजिक क्या बोला? मैंने कहा दोनों इंडिपेंडेंट चीजें हैं। मैंने बोला इंडिपेंडेंट ज्यादा, मैंने कहा वो पबजी ने अगर कर रखा है ऐसा दोस्त अगर तेरे को ऐसा बन रखा है तो, लेकिन वो इंडिपेंडेंट चीजें हैं, मैं ये बोल रहा हूँ। हो क्या ना भैया, भाई, हो तू सही क्या कह ना रहा है भाई, यार, सही हो क्या ना भैया, तूने भगवान कितनी टट्टी करी करे है, तेरा मेरे कुत्ता को की टट्टी करेगा बख्शो। तुम। कोई दिक्कत नहीं हाँ तू भाई, बता ना कोई फायरिंग दिक्कत रेट से नहीं कैसे स्टेबिलिटी का दिक्कत यार। होता है, तो बता ना कोई लॉजिक बता इसका। हाँ बता। यार हाँ हाँ अच्छा हाँ हाँ अच्छा हाँ
और एक के तू ऐसे घुसेगा और 4 बंदों को मार देगा तेरी लाइन ऑफ फायर में नहीं। भाई क्या बोल रहा है भाई, ये तो एक एमके की भी लगती है, एमके की भी लगती है। 209 नहीं मार पाओगे, एक मैग में 4 बंदे नहीं मार पाओगे। भाई मैं तो बोल रहा हूँ ना, दोनों ये बात है, दोनों मैं कह में, रहा हूँ 3 गिरा एक सकते हैं, में एमके भी में 3 और गिरा। उसमें भी। हाँ बस मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, ये तो अलग ही बस कुछ हो लग रहा है गया। भाई। नहीं भाई उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है, एक से ज्यादा मारूंगा मैं। Marked a मार। vehicle. तुम प्रैक्टिकल बात करो भाई। Watch हाँ out! तो एके के भी कम चांसेस है अबे। तो एके के स्पेशल केस को हाँ? नहीं, एमके के नॉर्मल केस को एके के एक स्पेशल केस उठाएगा कि एक बार गिरा सकते हैं। अबे लेकिन वो रेंडर ने और तो बंदा दिख नहीं रहा है कोई वहाँ। में फर्क पड़ता है। तुमने तो बोला हाँ भाई गिनती आती नहीं मुझे भाई, सही कह रहा है यार, तू बहुत तगड़ा गिनती वाला है भाई, सही कह रहा है तू बहुत तगड़ी गिनती वाला है भाई, बहुत तगड़ा है भाई, सही कह रहा है तू गिनती वाला बहुत तगड़ा है। नहीं अब तू सही कह रहा है, अब कल से ना उजी ज्यादा बंदे देख रहेगी एमके से एक मैच में, क्योंकि उजी में 35 गोलियां हैं। नहीं नहीं भाई, क्योंकि उजी में 35 गोलियां हैं। नहीं नहीं क्योंकि उजी में 35 अरे नहीं नहीं क्योंकि उजी में 35 गोलियां भाई। नहीं नहीं उजी में 35 गोलियां भाई, उजी स्क्वाड की रहेगी, एमके नहीं गिरेगी। अरे नहीं अब तू कर रहा है ना ऐसा, अरे मेरे अब तू भाई, करेगा ना। हो गया पहले ना किसने भाई, करी? क्या है ये मजाकबाजी चल रही क्या तुम लोग की यार? हर मैच का वही देख भाई दिक्कत है, तुम डिबेट लोग करना हो तो लड़ाई या तो कर रहे हो, लॉजिक ला। लड़ाई कर रहे हो। अब ये कहेगा कि गोली ज्यादा का नहीं, कहाँ? तू कह रहा है कि लो गोली का ज्यादा का मतलब ज्यादा बंदे गिरे। Watch out! अब मैं कह रहा हूँ मैटर करता है, लेकिन एमके का डैमेज ज्यादा है, तू कम गोली नहीं गिरा सकता उसमें, ये भी तो बोल रहा हूँ साथ में। नहीं तू खुद बोला ना कि अबे सुन, तू खुद बोला ना कि अच्छा ठीक है। हाँ, तो अब देख अब तो चलो, यही चलो, बोल रहा है चलो। कभी कभी। नहीं तो कभी कभी का केस तू एमके का जो ले रहा है, और एके का तू हमेशा का केस क्यों ले रहा है भाई? नहीं तू अच्छा तू बता, एमके के बीच एमओ भी ले सकता है, ले तो एमके में एमके में ले सकता है, तू बोले एमके में ले नहीं सकता, एके में ले सकता है। हाँ तू एके ले, तू 4 बंदे गिरा। हाँ एक साल लगातार गिराना, और बैरिल है यार मेरे पास, पर मेरे पास बैरिल है। मेरे को तो आती नहीं चलानी, नहीं मैं तो बोल रहा, मैं तो एमके उठाता नहीं इसलिए, मेरे को आते नहीं, पर गिर सकते हैं एमके से। हाँ भाई ठीक है भाई, तेरे अलावा कोई दुनिया में चलाता नहीं। हाँ भाई ठीक है भाई, दुनिया में कोई चलाता नहीं। हाँ मेरे हाथ में M4 है, मैं M4 के एक मैग में 10 बंदे गिरा सकता हूँ। मैं M4 के एक मैग में 10 बंदे गिरा सकता हूँ। मेरे हाथ में M4 है, मेरी मर्जी, मैं सही बोल रहा हूँ, मेरे हाथ में M4 है इसलिए मैं सही बोल रहा हूँ। भाई इतना डॉट क्या हेड पे मारता हूँ, दिमाग खराब हुआ खाली। Marked a vehicle. अरे यार ओपन जी का कोई मतलब नहीं है उसका। स्क्वाड हाउस पे अपने Marked a स्क्वाड हाउस के पीछे location. गाड़ी आई, स्क्वाड हाउस के पीछे गाड़ी आई है। एक अपने पीछे से जीप आएगी। हाँ पीछे जहाँ मैं मार नॉक दिया था जहाँ। कहाँ पे? Watch out! Marked a location. Watch out! इधर धुएं वाली गाड़ी देख। कहाँ मार रहे भाई? स्क्वाड हाउस वाले को पड़ी गोली। स्क्वाड हाउस पे है ना 4 बंदे पूरे। नहीं पता नहीं, श्योर नहीं आ सकता मैं जी। तो एक दो तो है मतलब ना। 5 के अबे एमओ दो वेयर हाउस यार। पे, अबे ट्रिपल वेयर हाउस पे बंदे हैं, उनको निकलना पड़ेगा जोन, अपन थोड़ा ये होल्ड करके बैठते हैं जोन। अबे ऊपर देखो वहाँ पे ना, पीछे से पड़ेगी, अब पीछे से पड़ेगी। हाथ पे चला दिया, अरे कहाँ भाई तुम पीछे से मरवाओगे, मैं बता रहा हूँ तुमसे। तो स्प्रे आएगा एक साथ, पीछे से गोलियां पड़ेंगी तगड़ी वाली। अरे
क्या हरामी पंथी यार अरे। वो कसम। दो ही बंदे हैं स्क्वाड, उस पे भी एक नॉक। चलो चलो कुछ आ जाओ। अरे मेरा रैप होना देना, भाई मेरा रैप होना देना। मेरा मैं छत पे नेट डाल चुका हूँ एक। तो फायदा नहीं हुआ इसका दौड़ का। डैमेज कर करके साला सत्ती ओम। ओ भाई सच्ची